तो ये देख लेना कि अगर आपकी नमाज का अमल आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होना चाहिए। और बाकी ये है कि अल्लाह ताला, हमें नहीं पता कि कौन सी छोटी नेकी किधर जाके हमें, सही बात है जी, तो ये बस। और दूसरा है कि जो माशाल्लाह आप काम कर रहे हैं बच्चों को लेके कि क्यों गुनाह ख़तरनाक है रूह के लिए जी, तो हम रूह और जिस्म की कॉम्बिनेशन है। सही बात। आज का डॉक्टर इसलिए पूरा कामयाब नहीं है क्योंकि वो सिर्फ जिस्म को फोकस कर रहा है। ज़बरदस्त। रूह पहले बीमार होती है, जिस्म उसको फॉलो करता है। मैं एक किताब लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, तो उसमें मैंने एक जगह लिखा कि जब हम रोज़ा रखते हैं तो पुराना बिलीफ यही था, जितने भी मुस्लिम जो हकीम थे, जो बड़े बड़े डॉक्टर्स थे, उनका ये बिलीफ था कि रूह पहले बीमार होती है, सही, जिस्म उसको फॉलो करता है। तो जब हम रोज़ा रखते हैं खा तो कुछ भी नहीं रहे, बिल्कुल, लेकिन रूह स्ट्रांग होनी शुरू होती है और फिर जिस्म उसको फॉलो करता है। क्या बात है। अभी रिसर्च है 3 दिन का फाका, ठीक है ना, 3 दिन अगर आपने फास्टिंग की है प्रोलॉन्ग, सही, और उसके बाद अगर आप मील लेते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर स्टेम सेल मोबिलाइजेशन होती है। अच्छा। और जितने पुराने खुलिए हैं उनको नए सिरे से बॉडी बनाती है दोबारा से। ये स्टेम सेल मोबिलाइजेशन फास्टिंग के जरिए। ज़बरदस्त। और टॉफेजी 2016 या 17 का नोबेल प्राइज विन कर चुका है बंदा। तो कुछ भी नया नहीं है, बस वही पुरानी के जितना खुराक जरूरी है उससे खुराक से दूर रहना जरूरी है। और ख्याल भी एक खुराक है, सिर्फ रिस्क खाना पीना तो नहीं बिल्कुल है। सही, बिल्कुल तो अब आप देखें कि आप अपने आप को किन ख्यालात से फीड कर रहे हैं। सुभान मनफी मनफी बिल्कुल, मनफी, वो बिल्कुल, बिल्कुल। थॉट्स बिकम थिंग्स। ये जब आपकी सोच इतनी नेगेटिव हो जाए ना, तो फिर वो जिस्मानी शक्ल इख्तियार करती है।